बाबा काल भैरव को मदिरा चढ़ाई जाती है ये तो आपको पता होगा, लेकिन चलिए आपको दर्शन कराते हैं भैरव बाबा के इस रूप का जहां लोग टॉफी और बिस्किट्स चढ़ाते हैं। तोरे आगे मैं सर को झुका दूं, तोरे सपने पलक पे बिठा दूं, काला टीका मैं तोहे लगा दूं, रखियो मुझ पे भरोसा